हेलो फ्रेंड्स, अभी मैं एक पेशेंट की मेडिसिन प्रिपेयर कर रहा हूँ। उनकी एज अराउंड 71 के आसपास है। 71 साल उनकी उम्र है और उनको खांसी है, कफ, बलगमी तबीयत है और जो है रिब्स में पेन हो रहा है। दाईं साइड जो है उनकी रिब्स में पेन होता है। कभी कभी ऐसे लगता है कि अगर नीचे ज़मीन पर बैठ जाएं और खड़ा होना है उन्हें, तो एक तरफ से जो है बॉडी जो है ना सहारा नहीं पकड़ती, पेन होता है। कभी कभी कोई वजन भी उठाना नहीं उठता। तो ऐसी कंडीशन में जो है मैं अपनी ईच पुड़िया के अंदर उनकी ये महालक्ष्मी विलास रस विद गोल्ड ऐड करूँगा। हर पुड़िया में जो है एक गोली होगी, क्योंकि 40 साल की उम्र से ऊपर जब हम किसी का ट्रीटमेंट करते हैं तो स्वर्ण भस्म वाली मेडिसिन बहुत ज़रूरी है। क्योंकि इस एज में आके आदमी बुढ़ापे की ओर जाने लगता है और शरीर की ताकत नहीं उतनी होती। और ये तो फिर 71 ईयर इनकी एज है, तो ऐसे में ये बहुत ज़रूरी है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।